एयरक्राफ्ट कैरियर पर लगी ये मोटी रस्सी असल में एक अरेस्टिंग वायर होती है, जो किसी आम रस्सी जैसी बिल्कुल नहीं होती, बल्कि स्टील से बनी होती है और इतनी मजबूत होती है कि 2000 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से भी ज्यादा तेज होती है। घंटा की रफ्तार से आ रहे फाइटर जेट को महज कुछ सेकंड में रोक देती है। जब फाइटर जेट एयरक्राफ्ट कैरियर पर लैंड करता है तो उसके पिछले हिस्से में लगे हुक को ठीक उस तार से टकराना होता है जिससे वह फंस जाए और विमान एक सीमित दूरी में रुक जाए। क्योंकि समंदर के बीच मौजूद एयरक्राफ्ट कैरियर की रनवे बहुत छोटी होती है, इसलिए ब्रेक लगाने से प्लेन नहीं रुक पाता।